जय श्री राम। रामचरितमानस रामायण। उदासीन अरिमीत हित सुनत जरहि खलरीत जान पान जुग जोरि जन बिनई करई सही प्रीत। दुष्टों की ये रीति है कि वो उदासीन शत्रु अथवा मित्र किसी का भी हित सुनकर जलते हैं। ये जानकर दोनों हाथ जोड़कर ये जन प्रेम पूर्वक उनसे विनय करता है। The wicked burn with the jealousy as they hear of others' welfare, be they his friends, foes or neutrals. Such is their wont. Knowing thus, this humble servant makes loving entities to them with folded hands. मैं अपनी दिस कीन निहोरा तिन निज और न लाहु भोरा बायस पाल हाई अतुना अनुरागा होए निरा मिश कबहूँ के कागा। मैंने अपनी ओर से विनती की है परंतु वे अपनी ओर से कभी नहीं चूकेंगे। खोए को बड़े प्रेम से पालिए परंतु वे क्या कभी मांस के त्यागी हो सकते हैं। I for my part have made entreaties to them, but they too must not fail to do their part. However fondly you may nurture a brood of crows, can you ever expect ravens to turn vegetarians? बंदौ संत असज्जन चरना दुख प्रद उभय बीच कहूँ वरना बिचरत एक प्राण हर लेही मिलत एक दुख दारुन देही। अब मैं संत और असंत दोनों के चरणों की वंदना करता हूँ। दोनों ही दुख देने वाले हैं परंतु उनमें कुछ अंतर कहा गया है। एक अंतर यह है कि एक संत तो बिछुड़ते समय प्राण लेते हैं और दूसरे असंत मिलते ही दारुण दुख देते हैं। अर्थात संतों का बिछुड़ना मरने के समान दुखदायी होता है और असंतों का मिलना। I adore the feet of saints and wicked persons, both of whom give pain, though some different is said to exist between them. Whereas the former cause mortal pain while parting, the later gives agonizing torment during the meeting. उपजई एक संग जग माही जलक जोक जिम गुण बिल गाही सुधा सुरा सम साधु असाधु जनक एक जग जलधि अगाधु। दोनों संत और संत जगत में एक साथ पैदा होते हैं पर एक साथ पैदा होने वाले कमल और जोंक की तरह उनके गुण अलग अलग होते हैं। कमल दर्शन और स्पर्श का सुख देता है किंतु जोंक शरीर का स्पर्श पाते ही रक्त चूसने लगती है। साधु अमृत के समान मृत्यु रूपी संसार से उबारने वाला और असाधु मदिरा के समान मोह प्रमाद और जड़ता उत्पन्न करने वाला है। दोनों का उत्पन्न करने वाले जगत रूपी अगाध समुद्र एक ही हैं। शास्त्रों में समुद्र मंथन से ही अमृत और मंदिरा दोनों की उत्पत्ति बताई गई है। Thou born together in the world, they differ in the traits, even as the lotus and the leech, both of which spring from water. The good and the wicked resemble nectar and wine, respectively. The unfathomable ocean in the form of this world is the common parent. भल अनभल निज निज कर तूती लहत सुजस अपलोक विभूति सुधा सुधा कर सुर सर साधु गरल अनल कलिमल सरिस व्याधु गुण अवगुण जानत सब कोई जो जय भाव नीक ते सोई। भले ही बुरे अपने अपनी करनी के अनुसार सुंदर यश और अपयश की संपत्ति पाते हैं। अमृत चंद्रमा गंगा जी और साधु एवं विष अग्नि कलयुग के पापों की नदी अर्थात कर्मनाशा और हिंसा करने वाला व्याध इनके गुण अवगुण सबको जानते हैं किंतु जिसे जो भाता है उसे वही अच्छा लगता है। The gods and the wicked gather a rich harvest of good reputation and infamy by their respective doing. Although the merits of nectar, the moon, the seat of the nectar, the Ganga, the river of the celestials and the saint on the one hand and the demerits of the women, far the unholy river Karmanasa
which is said to be full of impurities of the Kali age, and the hunter on the other, are known to all. Only that which is to a man's taste appears good to him. Jai Shri Ram.